पंजाब में विकास की कमी और कानून व्यवस्था की बदहाली का रोना रोते हुए आम आदमी पार्टी सत्ता में आई तो प्रदेश के लोगों की एक उम्मीद जगी कि अब राज्य के लोग खुशहाल और समृद्ध होंगे। लेकिन राज्य की वर्तमान स्थिति न सिर्फ लोगों के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है, बल्कि लोग अपना कारोबार बंद करके दूसरे राज्यों में पलायन करने को मजबूर हो चुके हैं। प्रदेश में अपराध का ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है। हत्या, डकैती, लूटपाट, छीना झपटी जैसी वारदातें तेजी से बढ़ रही हैं। प्रदेश में लोगों के पास रोजगार नहीं है और जो अपना व्यवसाय कर रहे हैं वो सुरक्षित नहीं है। प्रदेश के पटियाला, फतेहगढ़ साहिब और मोहाली जैसे जिलों की तरह अमृतसर भी गरीब केबल व्यवसायी महफूज नहीं है और उनके व्यवसाय को छीनने की कोशिश की जा रही है। अमृतसर में केबल का कारोबार करने वाले व्यवसायों का काम पूरे तरीके से ठप पड़ा हुआ है और काम ठप होने के कारण इन लोगों के सामने रोजी रोटी की समस्या भी पैदा हो रही है। प्रोटेस्ट ये है जी कि ਅਸੀਂ पिछले 30 साल तो जुड़े हुए हैं इस लाइन दे विच और एक एक करके अही 200-400-500 कनैक्शन इकट्ठा किया। सानू कई साल लग गए, लेकिन अज माहौल ये बनया होया कि साडी रोटी खोई जा रही है। असी कोई भी कंपीटिशन हुंदा वे हैल्दी कंपीटिशन होना चाहिए। ਇਹਦਾ मतलब ये नहीं कि सरकार धक्केशाही करी जाए। ਜਦੋਂ भी कोई खास इवेंट हुंदा वे उस दिन ही साडियां तारां दी कटिंग हो जाती है। दरखास्त देन जाने सुनवाई कोई नहीं हुंदी। प्रदेश में सरकार बनाने से पहले आम आदमी पार्टी ने बड़े बड़े दावे आम जनता से किए थे कि अगर पार्टी सत्ता में आएगी तो पंजाब की तस्वीर और तकदीर दोनों ही बदल देंगे। लेकिन कुछ दिन पहले एक पुलिस थाने में केबल की तार काटने और सामान चोरी करने और केबल कारोबार से जुड़े बड़े पद अधिकारियों, कर्मचारियों और सहयोगियों के खिलाफ फर्जी पर्चे बनाए जा रहे हैं और फर्जी शिकायतें भी दर्ज कराई गई। 1 दर्जन से ज्यादा शिकायतें अमृतसर पुलिस के पास दर्ज कराई गई, लेकिन मामले में पुलिस ने कार्रवाई करना तो दूर, शिकायतों में छानबीन करना तक जरूरी नहीं समझा। हालांकि इसी व्यवसायिक रंजिश को लेकर केबल ऑपरेटर्स ने हाथों में बैनर पोस्टर लेकर प्रदर्शन भी किया और मीडिया के जरिए मुख्यमंत्री से केबल कर्मचारियों की तरफ ध्यान देने की मांग की और मामले में एक्शन न लेने पर उग्र प्रदर्शन करने की चेतावनी भी दे डाली। लेकिन राज्य में कानून व्यवस्था की दयनीय हालत है, जिससे लोगों का भरोसा सरकार से उठ रहा है। नहीं, डिमांड तो यही है कि ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਕੱਟਦੀ ਵੀ ਦੂਜੀ ਕੰਪਨੀ ਤਾਰਾਂ ਨਾ ਕੱਟੇ, ਮਹੱਲਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇਣ ਤੇ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈਗੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ। ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਜਨਾ ਸੁਣਾਈ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਵੀ ਨਾ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਕਹੇਗੀ, ਸਾਡੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜੋ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਬੰਦ होएगा फिर। लेकिन प्रदेश में इस तरह की दबंगई से कहीं न कहीं प्रशासन और सरकार सवालों के घेरे में जरूर है। ब्यूरो रिपोर्ट, सूर्य समाचार।